मानसी जी, आपके लिए शायरी है, जरा शायरी को ध्यान से सुनिएगा। आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, साथ गुजरी वो मुलाकात याद आएगी। पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा, पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा, जब आपको मेरी कोई बात याद आएगी, जब आपको मेरी कोई बात याद आएगी।